अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। यार भाई आज संडे है, आप लोगों को पता है कि आज छुट्टी का दिन होता है। तो यार आज मेरे घर मेरा एक दोस्त आया हुआ है, तो आज वो फ्री फायर को खेल रहा है। तो चले आपको भी दिखाते हैं कि फ्री फायर ये कैसे खेल रहा है। भाई का पहले प्राइम लेवल 8 था, लेकिन भाई की किसी ने आईडी बैन कर दी थी। तो भाई ने दोबारा से खेलना शुरू किया। तो भाई का मेरे ख्याल से 3 साल बाद तेरा प्राइम 4 हुआ ना भाई। हाँ, 3 साल बाद भाई का प्राइम 4 हुआ है। तो चलें भाई देखते हैं। भाई का मैं मुंह नहीं दिखाऊंगा क्योंकि भाई ने मना किया फेस दिखाने से। तो चलें भाई आपको गेम दिखाते हैं। भाई किसके साथ कस्टम लगा रहे हैं आज आप? कोई रैंडम बंदा। कोई रैंडम बंदा है। चलें तो आपको दिखाते हैं आज का। तो गाइस इसी के साथ हमारा आज का व्लॉग शुरू होता है। तो गाइस ये देखें, भाई आपका फेस दिखा सकता हूँ मैं? नहीं भाई, मुझे लगता है पहला राउंड उसको चला जाएगा। ना करो यार, ऐसा मत करो यार। सीरियस यार तो भाइयों आप लोगों को पता है यार, अभी मुझे इतना मोबाइल इतना सही से पकड़ना भी नहीं आता। और तो ना क्या कहते हैं, अभी ऐसी कोई 1 महीने 2 महीने लग जाएंगे मुझे सेट होने में। तो गाइस जैसे जैसे हमारे ब्लॉग होते जाएंगे, उसी के साथ साथ हम नए नए चैलेंजेस भी लेते आते जाएंगे। और पहले राउंड हमारे दोस्त जीत चुके हैं। जाजिम भाई, फेस नहीं आया भाई आपका, टेंशन नोट। तो यार मैंने भाई से परमिशन ले ली है। तो भाई कह रहे हैं कि ना अपना फेस रिवील कर आपका इसका फेस दिखा दूं। तो भाई लेकिन भाई ने एक मेरे लिए ना चैलेंज रख दिया है। भाई ने कहा है कि जल्दी जल्दी से ना सब्सक्राइबर ज़्यादा मेरी जल्दी से ना सब्सक्राइबर्स और व्यूज़ ज़्यादा करें, ताकि मेरी यूट्यूब की इनकम आए। और भाई जिस दिन मेरी यूट्यूब की पहली इनकम आएगी, मैं आपके साथ एक गिव अवे चैलेंज भी करूँगा और इन भाई का फेस रिवील भी कर दूँगा। तो गाइस ये अभी तो आप फ्री फायर गेम देखें बस। मेरे मुंह से फाड़ देता हूँ। तो भाई ये देख लें, खेल रहे हैं। भाई राउंड जीत जाओगे या नहीं? भाई बंदा अगला बहुत प्रो लग रहा है, देखते हैं। ये तो किस्मत पे है। ओके। तो यार भाई मुझे ना अभी एमरजेंसी में जाना पड़ रहा है, तो आपसे मिलता हूँ मैं 5 मिनट बाद। ओके, अल्लाह हाफिज़। लैटरीन आ गया हैं। तो जी भाई मैं आ गया हूँ। यार भाई आप लोग कह रहे थे, सॉरी आप लोग कह रहे थे कि आप नहीं कह रहे थे, बल्कि मेरा ही दिल चाह रहा था कि मैं आपको आपके अपने घर की चीज़ें दिखाऊं। तो भाई ये मेरे भाई हमारे घर पे एक अदद गाड़ी खड़ी हुई है, होंडा सिटी 2005 मॉडल है ये। और भाई अंदर से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। भाई ये अंदर से इसका इस तरह का इंटीरियर है। गाइस चलें आपको मैं दिखा देता हूँ अंदर का इंटीरियर भी। गाइस इसमें एक अदद स्टेयरिंग दिया गया है, और ये काफ़ी जो हर गाड़ी में होता है। और इसमें एक आपको दिखाया भी दे रहा होगा, सॉरी, ये एक अदद आपको एक स्पीडोमीटर भी नज़र आ रहा है, और ये किलोमीटर पर आवर की कितनी गाड़ी जा रही है, और ये फ्यूल एवरेज पे गाड़ी जा रही है। तो गाइस अगर हम इसकी एवरेज की बात करें तो ये मोटरवे पे काफ़ी अच्छी एवरेज दे देती है हमें, क्योंकि अभी लास्ट टाइम मैं इस्लामाबाद किया था, तो मैंने इस गाड़ी को सॉरी मेरे जो मेरे बाबा हैं वो गाड़ी लेके गए थे, तो उन्होंने 100 110 के दरमियान रखी थी। तो इसने एवरेज मुझे हमें दिया था 13 पॉइंट कुछ का दिया था। तो ये एवरेज काफ़ी अच्छा दे रही है।
और सेकंड चीज़ इसमें ये ऑटोमेटिक कार है, ये आप देख भी सकते हैं। ये इसका कंसोल बॉक्स और बाकी इसकी सीट्स हैं। और ये एक अदद हुआ सुब्हानल्लज़ी सख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना लहुल मुक़रिमीन व इन्ना इला रब्बिना लहुम क़लीबून। भाई एक अदद ग्लास है। अच्छा, ये इसके साथ ये भी दिया गया है। फिर ये गाड़ी की छत पे जो एक लाइट लगी होती है वो भी है। और गाइस ये इसके बाद यहाँ पे, क्योंकि भाई ये जो ऑटोमेटिक कार्स होती है ना, इनके अंदर ये 3 पेडल नहीं होते। एक सॉरी यार, ये एक मसला हो गया था इसलिए ना मैं गुस्सा आ गया था। तो गाइस ये आप एक अदर जगह देख रहे हैं, ये है सॉरी ये आप आएगा नज़र, ये है ब्रेक साइड और ये है स्पीड। भाई ऑटोमेटिक में ना खुद ही लगते हैं गियर्स, क्योंकि इसमें ना क्लच की ज़रूरत नहीं है। भाई यही ऑटोमेटिक का फ़ायदा है, आराम से मोटरवे पर बंदा जाता है ना थकता है, क्योंकि भाई बार बार इस तरह के गियर लगाने पड़ते हैं। भाई बंदा पागल हो जाता है गियर लगा लगा के, और यार बंदा उसमें थक भी जाता है। और ये गाड़ी काफ़ी अच्छी है भाई। ये जो होंडा सिटी 2005 मॉडल है, इसकी डिग्गी भी काफ़ी बड़ी है और ना ये सही कैपेसिटी ले लेती है। और ये गाड़ी भी काफ़ी अच्छी है और अवेलेबल है। यार ये ना हमारी गली के कुछ लोग हैं, बस सॉरी बच्चे, पटाखे फाड़ते रहते हैं, कान में दर्द हो जाता है, इतने पटाखे फाड़ते रहते हैं, चीखते रहते हैं। तो भाई ये मेरी गाड़ी का रिव्यू है यार। ये ऑटोमेटिक शीशे हैं इसमें। अच्छा, इसमें 4 फंक्शन है। ये सारे इन शीशों के हैं, ये जो पीछे ये और ये सारे भी लगे हुए हैं। ये सबसे मेन इम्पोर्टेंट थिंग मिरर। भाईजान लोगों को ना अक्सर मसला होता है, किसी ऑटोमेटिक कार्स में होता है कि भाई लोगों को ना शीशा उतार के फिर उन्होंने जो होता है मिरर उसको सीधा करना होता है। लेकिन भाई ये होंडा की जो ये कार है ना, या जो अभी न्यू अपग्रेड कार आ रही है, लेकिन इससे पहले भी जो एक कुछ ऑटोमेटिक कार्स आती थी 2011 या 2019 तक, वो उनमें ऑटोमेटिक होता था, लेकिन उनके जो शीशे होते थे ना, वो नहीं शीशे उतार के फिर उनके साइड मिरर ग्लास खोलने पड़ते थे। तो भाई ये अब ये जो होंडा सिटी है ना, इसने एक अच्छा फंक्शन दिया हुआ है भाई। ये आप मिरर देखें ना, इसको मिरर को प्रेस करेंगे और इस साइड पे करेंगे ना, तो ये जो मिरर होता है ना, ये खुल जाता है इस साइड पे। किसी दिन मैं गाड़ी की चाबी मिलेगी ना, तो मैं आपको पूरा रिव्यू दूंगा इसका गाड़ी का। और भाई ये इस गाड़ी की ना 220 स्पीड है, लेकिन ये सिर्फ जाती है 190 या 195 तक, इससे ऊपर नहीं जाती। क्योंकि भाई ये जो होंडा CD70s हैं, इस पर भी 120 स्पीड लिखी होती है, लेकिन ये बामुश्किल 80 तक जाती हैं। 80 के बाद इनके इंजन घर करना शुरू हो जाते हैं। तो यार अब मैं आपको दिखाता हूँ अपनी बाइक जो कि मैं यूज़ करता हूँ, तो चलें आ जाओ उसके पास चलते हैं। अब गाइस ये मेरी एक अदद साइकिल है, ये इस पर मैं स्कूल जाता हूँ। तो ये देख लें, गियरों वाली साइकिल है और ये है 16,000 की है मेरे ख्याल से, हाँ 16,000 की है। ये मेरे भाई की साइकिल है। भाई मेरे पास होंडा CD70 बाइक है 2005 मॉडल, ये भी मेरे पास 5 मॉडल ही है। फ़िलहाल तो भाई धुली भी नहीं है, इसलिए काफ़ी गंदी कंडीशन हुई हुई है। तो भाई ये देख लो, जिनके पास 2005 मॉडल है उनको पता होगा किस तरह की ये बाइक है। मुश्किल ये ना 70 तक चली जाती है स्पीड इसकी, उसके बाद दी एंड हो जाता है इसका, तो ये घर करनी शुरू हो जाती है। इसका भी यही सिस्टम है। भाई ये मेरी गली है भाई, जैसे कि आप लोगों को पता है ये पाकिस्तान है, पूरा कट तो इंतहा का होता है इधर। तो गाइस, तो भाईजान आज का ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा, उम्मीद है आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ करेंगे, ताकि जल्दी से हम गिव अवे की अनाउंसमेंट करें अपनी फर्स्ट यूट्यूब इनकम से। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।